हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू फोरेंसिक्स विद वीएम। तो आज का जो सेशन होने वाला है, हम इंटरव्यू लेने वाले हैं मिस आनंदिता घोष का। सो फर्स्ट ऑफ ऑल वेलकम टू माय चैनल आनंदिता। एंड मैं सबसे पहले चाहूंगी कि आनंदिता खुद ही आप लोगों से इंट्रोड्यूस करें। कैन यू प्लीज गिव अ ब्रीफ इंट्रोडक्शन आनंदिता। हेलो एवरीवन, आई एम आनंदिता घोष। आई डिड माय बैचलर्स इन फोरेंसिक साइंस एंड करेंटली आई एम परस्यूइंग माय मास्टर्स डिग्री इन साइबर सिक्योरिटी फ्रॉम नेशनल फोरेंसिक साइंसेज यूनिवर्सिटी। एंड मेरा इनका इंटरव्यू लेने का मोटो ये था बिकॉज अभी प्लेसमेंट ड्राइव हुआ था NFSU की साइड से एंड शी हैज़ नाउ बीन प्लेस्ड इन माइक्रोसॉफ्ट एंड शी हैज़ बीन ऑफर्ड द पैकेज ऑफ 43 लाख पर एनम। सो फर्स्ट ऑफ ऑल कॉन्ग्रेचुलेशंस आनंदिता। थैंक यू। एंड मैं सबसे ज़्यादा इसलिए खुश हूँ बिकॉज आई एम so proud of her because she is none other than my roommate. तो roommate goals बना दिए हमने यहाँ पर। I am so happy for her कि इसका placement हुआ and she is most deserving candidate for that. तो आनंदिता, I just want to know before getting placed in Microsoft, have you been set for the interview process of another company? Yes, actually I applied for Deloitte and I got selected at Deloitte Campus Drive. Okay, so can you please tell us the process of interview for Deloitte? So for Deloitte, what happened? The company came in May and we all applied. For the first was aptitude test. The first round was aptitude test. There mm-hmm. we got shortlisted, and the second round was GD, group discussion. Okay. So after the group discussion, we were selected for interview rounds, and there we were asked questions related to our course. Basically, the questions were related to auditing, like ISO 27000 and other frameworks like NIST and mm-hmm. SOX, and all those basic questions were asked. Also, there were some questions related to network security and other subjects that we have in our course. Okay. So that was it. Okay, so means basically technical questions were asked. Yes, all of them were technical rounds. Okay, and I just want to know ki GD round jo hota hai, isme mostly bachche jo hai yahan se chhat jate hain, like bahut zyada bachche second round se reject ho jate hain. To GD mein kya points aise hain jo hum logo ko mind mein rakhna chahiye while we are sitting in the GD round of any placement drive? I think the most important point is whenever we start talking in GD, we should be confident and we should have a point. ऐसा नहीं है कि अगर बस पहले start करना है and कुछ भी बोल दें. If we are starting, तो ऐसा होना चाहिए कि अपने पास कुछ solid point हो and otherwise we can wait, we can sit back. अगर उस topic के बारे में हमें पता नहीं है, we can just collect some information and then we can speak. Second या third में भी बोलो. And one more important thing is we need not cut the other person. When somebody is talking, ऐसा होता है कि हम बात करते करते we become overpowering suddenly. Yeah. वैसा नहीं होना है. GD में we have to consider other people's point also. So that is, I think, what we should keep in mind. Okay, so I think ये जो points आपने बताया आनंदिता, these are going to be so beneficial for the students and for your juniors who will be listening to you through this interview session. तो आप सभी को ये ध्यान रखना चाहिए कि interview के time पे कुछ ऐसे rocket science के question नहीं पूछे जाते हैं. आपके टेक्निकल राउंड में आपके टेक्निकल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो कि आपके सिलेबस में होते हैं. तो आप अपने बेसिक्स पे आप फोकस कीजिए जैसा कि मुझे आनंदिता ने बताया. एंड वन मोर थिंग आई वांट टू आस्क यू आनंदिता, लाइक हाउ वाज योर एक्सपीरियंस विद द माइक्रोसॉफ्ट इंटरव्यू एंड व्हाट वाज द प्रोसीजर ऑफ दैट? कैन यू वॉक अस थ्रू इट? या श्योर. सो फर्स्ट वी वर गिवन अ एप्टीट्यूड टेस्ट. इन दैट वी वर आस्क्ड अबाउट सॉकेट प्रोग्रामिंग, दैट इज पाइथन. एंड सेकेंडली अनदर टेस्ट वॉज कंडक्टेड इन विच देर वर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बेस्ड ऑन सम गिवन सिनेरियो. एंड आफ्टर दैट वी वर शॉर्टलिस्टेड एंड फाइनली देर वर थ्री राउंड्स हेल्ड विच वर बेस्ड ऑन कंप्लीट टेक्निकल नॉलेज. सो द फर्स्ट round was of 1 hour, the second round was also of 1 hour, and the third round was of around 20-25 minutes, which was basically HR round. So in the first and second round both were technical rounds. We were asked to do some programming related to Python, mm-hmm. and those were basic programmings, not something that an individual couldn't do who is studying cybersecurity. And secondly, questions were related to malware analysis, IRM, that is incident response management. Questions were also related to threat hunting and network security. So these are all the topics that are already there in our course, and these subjects helped us a lot. Okay, fine. And I just want to know, Anandita, how do you think your course helped you in this?
So as I said that we were asked questions related to malware analysis, incident response management, threat hunting. Mm-hmm. So all these topics are related to our course. These are actually a part of our syllabus. Okay, so okay. I think throughout the semesters we have been studying all this. So it wasn't something very unknown to us. Yeah. So we had we were very familiar with the subjects, and even our faculty had taught us all these subjects. So that wasn't a problem. So I just want to add one more thing. Even after being taught by the faculty, this girl who is my roommate, she come back to room, but ऐसा नहीं है कि ये दिन रात पढ़ती थी. ऐसा नहीं है कि आप दिन रात पढ़ेंगे तो ही आपको माइक्रोसॉफ्ट में प्लेस आप हो पाएंगे या आपको बहुत अच्छा पैकेज मिलेगा. आप जो भी पढ़े आप उतना शिद्दत से पढ़ें कि आप 2 घंटे की पढ़ाई को आप 20 मिनट्स में कवर कर लें. आपको पूरा बैठना नहीं है, आपको 24 आवर्स स्टडी नहीं करनी है, 6 to 7 आवर्स भी नहीं आप डेडिकेट, आप 3 to 4 आवर्स भी अगर आप अच्छे से पढ़ेंगे. एज पर द एक्सपीरियंस दैट आई हैव शेयर्ड विद आनंदिता एज अ रूममेट, तो मैं ये बता सकती हूँ कि जिस तरीके से ये डेडिकेटेडली अपना टाइम देती थी अपनी स्टडीज को और अपने जो प्रैक्टिकल्स ये आकर प्रैक्टिस करती थी रूम पे, ऐसा नहीं है कि दिन रात पढ़ा है इसने, बट या शी डिड अ हार्ड वर्क. जब वो पढ़ती थी तो वो सिर्फ पढ़ती थी, नो मोबाइल नथिंग. तो मैं चाहती हूँ कि वो अपना थोड़ा एक्सपीरियंस भी शेयर करें इस तरह का. ओके, सो ऑल्सो आई वुड लाइक टू ऐड कि सिर्फ सिलेबस सिलेबस में जो था वो सिर्फ नहीं पढ़ना था, हमने जो प्रोजेक्ट किया है दैट ऑल्सो हेल्प मी अ लॉट, बिकॉज आई फेल्ट एट अ पॉइंट कि उन्होंने मेरे प्रोजेक्ट के रिलेटेड भी बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे एंड आई वॉज एबल टू आंसर देम. बिकॉज ऐसा भी था कि उनको भी कुछ चीजें शायद पता नहीं थी या मे बी दे वॉन्टेड टू चेक कि मुझे आता है या नहीं, तो देवर they were actually very inquisitive about my projects. मैंने दोनों जो प्रोजेक्ट करे उनके बारे में उन्होंने काफी अच्छे से क्वेश्चंस पूछे थे, एकदम डीप क्वेश्चंस. एंड ऐसा भी था कि उन्होंने सिनेरियो बेस्ड क्वेश्चंस बहुत पूछे थे. दे वर एक्चुअली ट्राइंग टू इवेलुएट आर अप्रोच. उनको ये नहीं देखना था कि हमें कितना ज्यादा हाई फाई या बहुत ज्यादा कुछ आता है या नहीं. दे जस्ट वॉन्टेड टू चेक आर बेसिक नॉलेज एंड ऑल्सो दे वॉन्टेड टू चेक कि हमारा अप्रोच क्या है. कोई भी सिनेरियो अगर हमें दे दे, जैसे मुझे रैंसमवेयर से रिलेटेड 3-4 सिनेरियोस दिए थे एंड दे वर एक्सपेक्टिंग, जानना चाह रहे थे कि मैं कैसे उन उस सिचुएशन में आप हैंडल करते करूंगी. राइट, सो दैट वाज द मेन टॉपिक. एंड आल्सो आई रिमेम्बर जब आनंदिता का इंटरव्यू था, वन नाइट बिफोर दैट शी वाज सो टेंस्ड एंड शी वाज लाइक, वर्णिका दी आप रूम के बाहर चले जाना जब इंटरव्यू होगा. तो आई लाइक डोंट वरी, चिल, रिलैक्स, एंड आई नो यू आर अ डिजर्विंग कैंडिडेट, यू विल बी गेटिंग प्लेस फॉर श्योर. एंड वही जब हुआ, आनंदिता का जब फाइनली मेल आया कंपनी की साइड से, शी इन्फॉर्म मी फर्स्टली कि दीदी मेरा सिलेक्शन हो गया, एंड आई वॉज मोर देन हैप्पी फॉर हर. एंड नाउ करेंटली वी ऑल आर लिटरली प्राउड ऑफ यू. थैंक यू सो मच, अ लॉट. एंड ऐसी रूममेट भगवान सबको दे, शी इज़ वेरी नाइस. तो आज का सेशन मैंने इसीलिए कंडक्ट किया कि जो भी ये इंटरव्यू देखें आनंदिता का, या आनंदिता के अलावा जो बच्चे बाकी जो माइक्रोसॉफ्ट में प्लेस हुए हैं, बहुत ही डिजर्विंग कैंडिडेट्स, बहुत डिजर्विंग स्टूडेंट्स हैं जिनको माइक्रोसॉफ्ट ने हायर किया है, तो उन सभी को मैं बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन बोलना चाहूँगी. यू ऑल डिजर्व द बेस्ट एंड मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेशन टू यू. कीप राइजिंग एंड कीप शाइनिंग, ऑल द बेस्ट. And stay safe, you all. Please take care. And do not forget to subscribe my channel. And yes, please like, share, and subscribe. Yeah, do like that. Okay, take care. Bye-bye.